भैया देख लो सब लोग, सब भाइयों ने दिखाने का नहीं है, ये वीडियो बना रहे हैं हम। यूँ हाल है ग्राम जटियानी, जलालपुर माफी, डकोरा, मर्रोली, खामी, मतलब जो ये आसपास को इलाको है, बढ़िया इतना बुरा ही हाल है भैया। किसानन की मट्टी पलीत कर दी है। आप देख सको ये जो गेहूं है, किसान कहाँ तक रोगे? देखो किसान कहाँ तक बचे अपनी किस्मत का, नहीं है कहाँ तक रोवे। ये गेहूं जमीन में मिले पड़े हैं। अब किसान भूखे मरेंगे। अगर सरकार कुछ कर सके तो ठीक है, नहीं किसान पे तो भैया बहुत बड़ी आपदा आई। और हमारी आप सबसे यूं ही अनुरोध है, या वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करो जो इस सरकार तक पहुंचे, और सरकार का किसानन को कुछ फायदा करे, कोई मदद करे। कोई किसान मदद मांग रहे हैं आज अपने खेत में खड़े है के, क्योंकि फसल बिल्कुल बर्बाद हो चुकी है। 100% फसल 100% बर्बाद है, इसमें कोई गुंजाइश नहीं बची है दूर दूर तक भी। भैया यार सभी लाइक करें और सभी आगे शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो भैया। यार यू और पास के गांव होडल के आसपास की यू हो, और आगे इलेक्शन सरकार से मैं कहना चाह रहा हूँ, आगे इलेक्शन आ रही है, नहीं तो यहाँ को जो अगर सरकार मुआवजा ना देगी, कोई भरपाई ना करेगी, तो यहाँ को मजा फिर सरकार है इलेक्शन में खूब बढ़िया तरह दी जाएगा।